एक छोटी चिड़िया पेड़ से गिर गई और वह घायल थी और रो रही थी। एक बच्चा आया, उसने पानी दिया और उसकी देखभाल की। कुछ दिनों बाद चिड़िया उड़ने लगी। वो बोली, धन्यवाद मेरे दोस्त, सीख दया जीवन दे सकती है। इस घटना ने उसे सिखाया कि सभी प्राणियों की देखभाल करना कितना महत्वपूर्ण है और दया का परिणाम कितना सुंदर हो सकता है। इस अनुभव ने उसे और भी अधिक दयालु बनने के लिए प्रेरित किया, यह दिखाते हुए कि दया का कार्य कभी व्यर्थ नहीं जाता।